गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं राकेश आप लोगों को आपके अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों से बिहार एसएससी से रिलेटेड जो लेटेस्ट अपडेट है उसके रिगार्डिंग बात करूंगा। जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि टाइपिंग टेस्ट कंप्लीट हो चुका है, यानी कि आपका जो टाइपिंग टेस्ट था वो 13 जुलाई से 17 जुलाई के बीच में था। लगभग आप ये मान के चलिए कि 90% स्टूडेंट्स ने टाइपिंग टेस्ट में प्रेजेंट मतलब कि उपस्थित हुए हैं। अब टाइपिंग टेस्ट देने के बाद कितना होगा नॉन टाइपिंग पोस्ट का कट ऑफ, अब इसकी चर्चा मैं इस वीडियो में करने जा रहा हूँ। तो वीडियो को अंत तक देखें और ऐसे स्टूडेंट्स जो चैनल पर नए हैं कृपया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए बिना देर किए हुए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं कि आखिर टाइपिंग टेस्ट कंप्लीट होने के बाद जितने भी सारे स्टूडेंट्स का जो कमेंट्स आया है और जो हम सिचुएशंस को देख रहे हैं उसके अकॉर्डिंग नॉन टाइपिंग पोस्ट का कितना कट ऑफ जाने वाला है, अब इसकी बात करते हैं। तो सबसे पहले आपको मैं बता दूं कि टोटल अगर मैं बात करूं नॉन टाइपिंग पोस्ट की, तो टोटल पोस्ट जो नॉन टाइपिंग के हैं वो आप देख रहे होंगे कि 8001 पोस्ट जो है टोटल नॉन टाइपिंग का पोस्ट है, जिसमें राजस्व कर्मचारी 4353 है, पंचायत सचिव 3161 है और कनीय लेखा लिपिक 487 पोस्ट है। यानी कि इस तरह से अगर इन तीनों पोस्ट को जोड़ दिया जाए तो टोटल नॉन टाइपिंग के जो पोस्ट हैं वो 8001 पोस्ट है। इसमें अगर हम बात करें तो जनरल का जो टोटल सीट है वो 3316 है, जबकि ओबीसी का 705 है, ईबीसी में 1731 है, डब्ल्यूबीसी में 310 सीट हैं और एससी में 1653 सीट है और एसटी का टोटल 386 सीट है। इसके बाद जिसमें अलग अलग आप देख रहे होंगे कि जनरल में राजस्व कर्मचारी में 1962 है, पंचायत सचिव में 1136 है और 218 पोस्ट जो है आपको कनीय लेखा लिपिक का है जनरल का। ओबीसी में इसी तरह से 340, 304, 61 है। ऐसे ही आप देख रहे होंगे कि इसमें सारे जो नॉन टाइपिंग पोस्ट है उसमें अलग अलग कैटेगरी में अलग अलग पोस्ट में कितनी वैकेंसीज़ है ये आपको आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा। इसमें ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए आगे अगर मैं बात करूं कि इसका अनुमानित कट ऑफ कितना जाने वाला है, तो चलिए, जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि टाइपिंग टेस्ट में बहुत सारे बच्चों को दिक्कत हुआ है, लगभग 70% बच्चों को इसमें परेशानी हुई है। तो ऐसे स्टूडेंट्स जो टाइपिंग पोस्ट को सेकेंड प्रेफरेंस दिए हैं और नॉन टाइपिंग पोस्ट को फर्स्ट प्रेफरेंस दिए हैं, ऐसा लगभग सभी बच्चों का यही प्रेफरेंस होगा। तो इस तरह से आप अगर मान लें कि टाइपिंग अगर क्वालिफाई करता है और अगर उसका नंबर अच्छा आया हुआ है तो उसको नॉन टाइपिंग पोस्ट डेफिनेटली मिल जाएगी। इस तरह से हम ये कह सकते हैं कि टाइपिंग का जो पोस्ट है वो हो सकता है कि खाली ना हो जाए, खाली ना रह जाए। तो चलिए अब अनुमानित कट ऑफ की अगर मैं बात करूं तो जनरल में अगर आप कहते हो तो जनरल में इसका कट ऑफ आपका 105 से 110 के बीच में रहेगा। अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं और आपका अगर 105 से 110 क्वेश्चन अगर आपके सही हो रहे हैं तो आपका नॉन टाइपिंग पोस्ट मिलने की संभावना है। अगर ओबीसी से है तो 102 से 105 क्वेश्चंस अगर आपके सही हुए हैं तो आप ये मान के चलिए कि आपका जो है नॉन टाइपिंग पोस्ट पे सिलेक्शन हो सकता है। अब अगर हम आगे बात करें ईबीसी का, तो ईबीसी में यही कट ऑफ आपका 98 से 102 के बीच में जाएगा। अगर 98 से 102 के बीच में अगर आपके क्वेश्चन सही हो रहे हैं तो ईबीसी में आपका सिलेक्शन डेफिनेटली हो सकता है। अगर डब्ल्यूबीसी की बात करें तो इसमें 98 से 100 क्वेश्चंस के बीच में अगर आपके सही हो रहे हैं तो नॉन टाइपिंग पोस्ट आपको मिल सकती है। अगर एससी कैटेगरी से हैं तो 94 से 98 के बीच में अगर क्वेश्चंस आपके सही हुए हैं तो डेफिनेटली आपको मतलब कि नॉन टाइपिंग पोस्ट मिल सकता है। इसी तरह से मैं अगर एसटी की बात करूं तो एसटी में अगर आपके 96 से 98 क्वेश्चन सही हो रहे हैं
तो आपको डेफिनेटली जो है नॉन टाइपिंग पोस्ट मिल सकता है। देखिए इसमें वुमेंस की कैटेगरी का मतलब कह लीजिए रिजर्वेशंस नहीं है, क्योंकि यह वैकेंसी 2014 की वैकेंसी है और उस टाइम वुमेंस को रिजर्वेशन नहीं मिला था। इसलिए हम कह सकते हैं कि वुमेंस का अलग से इसमें कोई कट ऑफ नहीं होगा, जो भी होगा कॉमन कट ऑफ होगा। अगर अगर आप लोग ये कट ऑफ अगर आप लोग को लगता है कि ये कट ऑफ ही रहने वाला है तो कृपया आप लोग अपना राय कमेंट बॉक्स के माध्यम से ज़रूर बताइएगा। तो चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही रखेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग ये बात करेंगे कि आखिर टाइपिंग पोस्ट में कितना कट ऑफ जाने वाली है, क्या है नहीं है। उसका मैंने एक सर्वे भी रखा है, तो देख लेते हैं उस सर्वे का जो भी रिजल्ट आएगा उसके अकॉर्डिंग मैं उस वीडियो को लेके आऊँगा। तो चलिए आज की वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।